Assalamu alaikum. God छ सारनी गुजारिश यह है कि आरिफा जान ने खतर करो दुआ मगफिरत अल्लाह ताला करना सतन जनतन मज जाय आमीन या रब्बल आलमीन। यम सुंद फोटो तो स्क्रीनस पे वुछान छु यह छ सुई दरिंद यम बेरहमी सान आरिफा जानन कत्ल कोर। एमस दरिंदस गछ लाल चौकस मन सर आम फांसी दिन ताकि बे कंस सतन यह है न युथ शर्मनाक वाकया पेश की। बहाव तो स्क्रीनस पे आरिफा जान ने सिस्टर वीडियो क्लिप तो वुछो गोड़िए एम पत करो इस मजीद कत। बहन के साथ इंसाफ होना चाहिए। देखो आज तक कितना हुआ, कैसा हुआ, क्यों किसी ने बात नहीं की। हम 4 दिन बात करते हैं और फिर भूल जाते हैं, लेकिन आज हम भूलने वाला नहीं है। चाहे पूरे सियाम को जो हमें इसी के साथ रहना होगा नहीं भूलेंगे, क्योंकि हमने देखा है, हमने अपने आंखों से देखा। मारते हैं लोग लेकिन ऐसे कोई करता है, लेकिन इसने क्या किया, इस जानवर ने क्या किया, इस कुत्ते ने क्या किया, साले ने क्या किया है। हमारे बच्चों को, मासूम बच्चों को, ऐसे इतने सारे छोटे छोटे बच्चे घर से निकलते हैं बाहर, माँ सोचते हैं कि मेरी बच्ची स्कूल गई है, क्या पता क्या होगा। इतना बड़ा गाँव है, क्या पता किस बच्चे के साथ कल आज है तो कल नहीं है। ये मम्मी काल पे मे पगह सुले कलास दिन बोर मास तो बह बहन तन मेवा गोर मास अनु कि चलो ठीक ये असल पे हद कोर मम्मी आलो बोबस कोर आलो ताक तैयार बह द्रास सुन अनु मे प्रो कि चलो ठीक गई सवाल कर खाना फोन कोर्मुत असल पे पता सकुन होसा न होसा या 8 बजे कब कर क्या कर प्राण शाम तन पता दपा और सकुत गई मगर यह शक मज कलो कुने पे शक तमिस पे टोटल कुने पे शक तमिस एंगेज तमिस खानदान हर वटित सह असल तमिस मे पे चॉइस पे कोर्मुत तमिस कह टेंशन न लुकन कस पे नजर तमिस यह फलान फलान ना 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 कौन टेंशन न कस पे नजर पत्र शाम तन आई पत्रो कल शाम मे रिपोर्ट वन तन लोग न शपथ कि रात को फोन लाश बडगाम थानस पे अलबत्ता नफर ओनुमुत सह जेलस मज थोमुत बस कस कोर रात से 1 बजे फोन दोप बडगाम मामन कोर्मुत वोनुक कह आय पे 1 बजे वन दोप ये दलील तमो वो तोप सह ममुत दोपन आरिफ द्राय अम हेको वन सब मालूम मगर अलबत्ता बूज पत कल पे 1 बजे गम फेसबुकस यह मैसेज यह लाश बडगाम तो कहें मेन अपील कातिल करू हवा पुलिस न कह तमिस से पान तुम दिल छकस बह टुकड़ करस यह मान ती कोर यह तमिस कोर हाल ती कर बह तमिस सह बेकिस बन सत वन इंसाफ तुम पकनो यह ब्रोह पे वीडियो तुम करो कातिल हवाल पुलिस न कह